नमस्कार, मैं आपका कमल रेड्डी हूँ अपना यूट्यूब चैनल डिवाइन ब्रेथ माध्यम से। आज का टॉपिक हिकअप्स, हिचकियां। ये क्यों आता है बोले तो ऑल ऑफ सडन कुछ शॉक लग गया तो अपने को ये आता है। इसको आप कैसा ट्रीट करना है बोल के आज मैं बताना चाह रहा हूँ। ये जो बड़ा उंगली है, बीच का जो उंगली है, इसको यहाँ पॉइंट को 1-2 मिनट सुबह, दोपहर में, शाम में दबाना है। यहाँ दोनों उंगली को, ये साइड का, राइट साइड का और लेफ्ट साइड का भी दबाना है। और जीभ को ऐसा 2 मिनट, 1 मिनट से 2 मिनट रखना है। जितना बाहर आपको बाहर लाना है टंग को, उतना बाहर लेके आइए और वो 1 मिनट से 2 मिनट तक ऐसा रखिए। और अपना ऊटी नीचे ऊपर होता है, उसको बेल्ली को नीचे ऊपर हो जाता है, उसको ठीक करिए। उसका वीडियो अलग है, वो वीडियो देख लीजिए। ये तीनों काम करे तो आपको ये हिकअप्स का जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। और गर्म पानी सुबह 1 गिलास, शाम में 1 गिलास पानी पिए। इससे आपका हिकअप्स कम हो जाएगा आराम से। ये इन्फॉर्मेशन अच्छा है तो जरूर लाइक करिए और फ्रेंड्स, रिलेटिव्स, फैमिली मेंबर्स को शेयर करिए और अपना चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए और बाजू में जो बेल आइकन है उसको दबाइए। थैंक यू वेरी मच।